India's Got Talent. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पूजा अंकित ब्लॉग्स। और बहुत ही मेरे पास मैसेज आया था कि दीदी आप नोज ब्लोइंग चैलेंज करो, स्नीजिंग चैलेंज करो। सो आज हम लोग करने वाले हैं। और एक लोग और कमेंट आया था कि पुशअप चैलेंज करो, जो इन महाशय के पास टाइम नहीं होता है तो हम लोग नहीं कर पाते हैं। सो कल या परसों में पुशअप वाला भी चैलेंज आ जाएगा। आज भी मेरे पास मैसेज आया था कि दी आप कब करने वाले हो पुशअप चैलेंज, तो हम जल्दी ही करेंगे। कल या परसों में वो वीडियो भी आ जाएगा। बट ये नोज ब्लोइंग चैलेंज मेरे पास बहुत सारा मैसेज आ रहा था। सो आज हम ये वो वाला चैलेंज करेंगे। सो ये है रुई कॉटन, जो मैंने इसको बहुत ही पतला कर लिया है। और एक ये लेंगे और एक मैं लूँगी। और ये है माचिस की तीली, एक ये पकड़ेंगे और एक ये पकड़ेंगे। करना हो गेम शुरू हो गया, मेरे को पता ही नहीं करना क्या। आप ये एक पकड़ो और एक ये पकड़ो, जिससे भी छींक आ जाए। आप मेरे नाक में ऐसे करो, देखो ना दूसरे करना है, ऐसे करना। ये दूसरे में देखते हैं हम लोगों को छींक आता है कि नहीं। मुझे तो नहीं लगता है कि मुझे छींक आएगा। देखना बाबू की तरह, मुझे तो नहीं लगता है कि मुझे छींक आएगा। इनका देखते हैं इनसे होता है। लेट्स स्टार्ट। तो आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो मेरे वीडियो को। सो बढ़ते हैं हम अपने वीडियो में आगे, और मेरे वीडियो को पूरा वॉच करो। इंटरेस्टिंग चीज़ें आज मिलने वाले आप लोगों को। देखते हैं कौन चीटिंग करता है। ये दो वीडियो में मेरे साथ बहुत चीटिंग किए हैं, आप लोग देखे ही होंगे वीडियो। और मैंने वीडियो एडिट किया, पोस्ट किया, मुझे पता ही नहीं अपने बारे में बोला क्या आपने दिखाऊँ मैं चीटिंग किया है। मैंने देखा आज तो चीटिंग का सवाल ही नहीं कि आप मेरे साथ चीटिंग कर सकते हैं। चलो आप फर्स्ट करेंगे कि मैं? आप करिए। मैं आज गोदी में दे दो बाबू। देख रहा बस गोदी लगा। मुझे छींक नहीं आ रहा यार। तुमको कैसे आ रही है ना, हमको नहीं आ रही है। बस मेरे को तो आ ही नहीं रहा है। मेरे पानी आ गया, मुझे हो ही नहीं रहा। कैसे कर रहे हो तुम? यार ये जीत जाएंगे हमारे। India's Got Talent. India's Got Talent। मुझे तो हुआ ही नहीं यार। वेट बेटा। बेटा पापा जीत रहे हैं 2-0। यार कितना जल्दी जल्दी तुमको आया, मुझे तो आ ही नहीं रहा है। कॉटन के लिए ठीक है ये मुझे नहीं आ रहा है, तुमको कैसे आ रहा है? बेटा तुम्हारा भी चैलेंज हो रहा है क्या बेटा? मम्मी से तुम तो जीत गए। यस रुक जाओ, एक और कर रहा बेटा।
कुछ नहीं होने लगा यार, पूरा शिद्दत से कर रहा है ये बंदा चैलेंज जीतने के लिए। मैं हार गई। I'm the winner. इसको करना बाबू को So guys, इसको देखो आप लोग, ये भी मेरे से जीत गया बिना किसी, ओके ये जीत गया बेचारा मेरे से। So guys, अभी तक 3 चैलेंजेस हुए हमारे बीचों में और हमने तीनों मैंने जीता है। हाँ चीटिंग करके, 2 तो चीटिंग, ये मान लो ये बिना कोई चीटिंग नहीं है, सब चीटिंग है, सब आप लोगों के सामने। हाँ ये वाला बस चीटिंग नहीं किया, बाकी 2 चीटिंग किया है। यो पापा जीत गया। सो गाइस गुड नाइट, फिर मिलते हैं अगले चैलेंज में। बाय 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 बाय, गुड नाइट, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब माय चैनल, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो।